अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद हो बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। आज नई वीडियो के साथ आपके ज़माने हाजिर हैं। तो मैं आपको दो वीडियो जो मेरे दोस्तों के साथ थोड़ा इंटरव्यू शॉर्ट किया था, तो वो जो दो वीडियो हैं वो आपको जो मेरी शॉर्ट वीडियो में आपको वो दिखाना चाहूँगा। अपनी वीडियो भी देखिए, एंजॉय कीजिए। फ़रब शहजाद और मोहम्मद इजाज़ सिटी फिज़र उनके जो चंद में इंटरव्यू हैं वो आपको दिखाऊँगा। और यहाँ पे हमारा जो हाइड्रो टेस्ट चल रहा है, यहाँ देखिए पूरी लाइन हाइड्रो टेस्ट चल रही है। तो चलो अपनी वीडियो की तरफ चलते हैं और एंजॉय कीजिए। और चलो वीडियो भी चलते आपको दिखाते हैं कि कैसे अपना वो तारुफ कराते हैं। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद हो ठीक हो। सो तो मैं सिफ्टी फिज़र मेरे दोस्त हैं उन्होंने तारुफ कराना चाहना जी। पहले सिफ्टी फिज़र जी आगे। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है नियाज़ साहब? मैं सेफ्टी ऑफिसर, मेरा नाम फ़रब शहजाद है और मैं खुशाब से बिलोंग करता हूँ। तो और शना ठीक ठाक मजे तकड़े हो सऊदीया डॉलर में पे कर दी है। $10 पर आवर साड़ी सैलरी है। इस तो अट्रैक्ट हो के मैं आखिर सऊदीया मैं तकरीबन साल हो गया। हाँ, इसमें बहुत कोई सीखने मिला। ऑलरेडी मैं आरामको प्रोजेक्ट से काम किया है एज WPR खराब को अप्रूव। तो इस प्रोजेक्ट से मेरा फर्स्ट टाइम इस प्रोजेक्ट से Assalamu alaikum, how are you friends? So we all are safety officer here. You can see उर्दू में बात करो भाई, उर्दू। Is Niazi Saab from Miawali, a very competent and honorable safety officer working at Jafura, Aramco approved. So here is Ijaz. He is from Faisalabad. He is very competent safety officer. You follow him. He is very popular on TikTok as well. Here is फ़रब शहजाद. I am new safety officer here. Just 1 year I joined this occupation, and hope you will see our next videos in which we will briefly tell you about the safety rules and regulations and Aramco procedure regarding it. Okay, thank you for your kind space. Safety first. Safety first. Safety first.